नमस्कार बंधु मैंने मिटू आज डिस्कस करवा मैकबेरी डीएक्स कफ सिरप विषय जोड़ा व्यवहार करी आपण ड्राई कफ बा जो सुखिला काश को किपर भल करेंगे ता सहित आउ को प्रोब्लेम व्यवहार करा संपूर्ण जाना वीडियो शेष पर्यटन देखो जानतु मैकबेरी डीएक्स सिरप विषय जब मो चैनल नुआ चैनल को सब्सक्राइब करूँ बेल आइकन प्रेस करूँ वीडियो शेष पर्यटन देखो। आसन बंधु मैंने आगे जाना मैकबेरी डीएक्स सिरप विषय देखो बंधु मैंने प्लास्टिक टी 100 ml बोतल आसूची 105 टंका एमआरपी ता सहित 10 ml गोटे देइछि प्लास्टिक थिपिटे जोटा कि मेजरमेंट कर व्यवहार करेंगे बंधु मैंने आपको मैक्लर्स फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड प्रस्तुत करुच्ची बंधु मैंने जानिले तो आसन जानिबे तार कौन कौन एतर मिसिक अछि बा कंपोजिशन कौन रही होछि दुईटी बंधु मान दुईटी जिनिस मिसिक अछि सेति मध्यरु गोटे होछि देखंतु डेक्स्ट्रोमेथ्रोफेन हाइड्रोक्लोराइड जोटा कि रहउछि आपनकर 10 mg नंबर 2 रे रहउछि क्लोरोफिनल मेनेमेलेट जोटा कि आपन रहउछि 4 mg यदि 5 ml व्यवहार करछि ए दुईटी जिनिस पाउछि ता सहित आसन बंधु मान जानिबा ते देखिबा बंधु माने कोल्ड एंड कप पे व्यवहार करा जाउछि सुगर फ्री अच्छी ता सहित स्ट्रॉबेरी फ्लेवर खाइक मत बढ़िया लगी था प्राय काश सिरप आप देखुं व्यवहार कर कषाया कषाया लगे कि स्ट्रॉबेरी फ्लेवर अच्छे खाइबे भल ता सहित बंधु मैंने आसन जाना कौन पे व्यवहार करवा तते प्रथम टी कही तथापि संपूर्ण भल जाना कौन पे व्यवहार करवा व्यवहार मुख्यतः बंधु मैंने हूँ ड्राई कप व्यवहार कर सुखिला काश व्यवहार कर आपण लक्ष्य करुँच सीजन चेंज हो जाऊँगी जोटा कि एलर्जिक हो एलर्जिक जनित जो ठंडाटा पलि आसूँ जहाद्वारा कि तंटी गतगत होची आखिर पानी दौची नाखर पानी दौची टे मांदालिया जर जर लगुच कि ठंडा हो जाऊँगी नाखर पानी बोची एवं ता सहित कौन होना आपंकर तंटीटा खिच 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 इरिटेट लगुच तंटीटा गतगत गतगत लगुच जहाद्वारा कि सुखिला काश हो ड्राई कप हो जो ड्राई कप को बहुत बढ़िया काम करता है मैकबेरी डीएक्स सिरप ता सहित जो आपन सीजन चेंज द्वारा जो ठंडाटा हो कम देता है एलर्जी जनित जो ठंडाटा बंधु जानिले ठंडा सहित काश बढ़िया काम करते मैकबेरी डीएक्स सिरप किंतु बेसी व्यवहार करा ड्राई कप सुखिला काश व्यवहार कर साइड इफेक्ट कौन हुए ना बेले बेले हूँ कौन हुए ना निदटा ठीक ठाक लगे बातलिया लगे कि मुंडटा टे बुलेला बुलेला लगे मांदालिया लगे चिड़चिड़िया लगे ये कम कैसे देखा जाए किसी भावियार ना जब ये कैसे देखुं औषध व्यवहार कर तुरंत ये बाबद डॉक्टर परामर्श करूँ बंधु मान डोजेस बंधु मैंने को आडल्ट डोज खाइबे जदि आम आडल्ट डोज दौचे 10 ml दिन को 3 थर खाया पर खाई पारे खाया पूर्व खाई पारे किंतु खाइबा पूर्व खाइबाटे भल एवं आ गोटे जिनस जो टाइम खाऊं फिक्स से टाइम व्यवहार करेंगे 3 दिन 5 दिन कि 7 दिन खाई पारे किंतु जो पर्यंत डॉक्टर कहते व्यवहार करेंगे से दिन पर्यंत व्यवहार करेंगे मन इच्छा व्यवहार करेंगे कि मन इच्छा बंद करेंगे जेहेतु भल कमान जिनस पाखे औषध दुकान सहज पाइपर ठीक अच्छे बंधु मैंने आशा करुँच वीडियो भल लगी जब वीडियो भल लगी वीडियो लाइक करेंगे चैनल नुआ चैनल को सब्सक्राइब करेंगे बेल आइकन प्रेस करेंगे साथी मानक शेयर करेंगे रोजी नमस्कार जय जगन्नाथ।